अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पावर कॉस्मिक हीलिंग में आपको खुशामदीद है। और हम योगा मुद्रा पे अपनी वीडियोस आजकल कर रहे हैं और आज जिस मुद्रा के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है लिंगा मुद्रा। लिंगा मुद्रा जो है वो ख़ास तौर से क्योर करता है कोल्ड एंड कफ को। जो अगर आपको कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम हो रही है, सर्दी का अटैक हो गया है, सर्दी लग रही है, ठंड लग रही है, खांसी हो रही है, नज़ला हो रहा है, ज़ुकाम हो रहा है, बहुत सीवियर किस्म का नज़ला ज़ुकाम है और खांसी है, तो उस चीज़ को ये ख़ास तौर से क्योर करता है लिंगा मुद्रा। साथ ही साथ ये आपका जो वेट है उसको रिड्यूस करता है, इसके द बेनिफिट्स हैं उसमें। उसके अलावा जो है एक्चुअली ये हीट डेवलप करता है, आपकी बॉडी में हीट डेवलप करता है जिससे वेट रिड्यूस होता है, जिससे कोल्ड एंड कफ ख़त्म हो जाता है। ठीक है। और इसके अलावा जो है ये सेक्सुअल फोर्स जो होती है आपकी उसको भी इंक्रीज़ करता है, सेक्सुअल पावर को भी इंक्रीज़ करता है। ठीक है जी। और ये मुद्रा जो है बहुत ही बेनिफिशियल है, ख़ास तौर से कोल्ड के लिए, और बहुत ही पावरफुल है। और जब आप इसको करेंगे तो आप ऑटोमेटिक जो है ना थोड़ी हीट फील करेंगे, आपको हो सकता है पसीने भी आने लगे। और इसका टाइम जो है वो 5 मिनट से 15 मिनट है, इसको बहुत ज़्यादा नहीं करना। और इसको एक चीज़ और मैं ख़ास तौर से बता दूं कि इसको अच्छा एक चीज़ मैं आपको इसके लिए ख़ास तौर से बता दूं, वो ये कि अगर इसके जो टाइमिंग है वो ये है कि आपने इसको 5 मिनट से 15 मिनट करना है और इससे ज़्यादा नहीं करना। उसका रीज़न ये है कि ये बहुत बॉडी में हीट डेवलप करता है, और अगर इसको आप ज़्यादा या ओवर करेंगे या ज़्यादा टाइम के लिए करेंगे तो आप जो है वो बहुत ज़्यादा अपने आप को स्लगिश फील करेंगे और सुस्त फील करेंगे, अपने आप को हर वक्त जो है आपको जो है वो कमज़ोरी फील होती रहेगी। तो इसको जो है ना आपने ज़्यादा नहीं करना, क्योंकि सुस्ती और काहिली को बढ़ा देता है, बॉडी में सुस्ती पैदा हो जाती है, हर वक्त जो है आप वो बहुत वीक फील करेंगे और आपको हर वक्त सुस्ती चढ़ती रहेगी। तो इसको 15 मिनट से 5 मिनट से 15 मिनट तक आपने इसको करना है, 5 मिनट से 15 मिनट तक करना है, इससे ज़्यादा आपने नहीं करना। और दूसरी बात यह है कि जब आपको रिलीफ मिल जाए जिस प्रॉब्लम के लिए आप कर रहे हैं, चाहे आप सेक्सुअल एनहांसमेंट के लिए कर रहे हैं, सेक्सुअल फोर्स बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, चाहे आप कोल्ड एंड कफ के लिए कर रहे हैं, खांसी के लिए कर रहे हैं, चाहे वेट रिड्यूस करने के लिए कर रहे हैं, तो आप जब इन चीज़ों से फ़ायदा उठा लेंगे, जब आप अपनी क्योर आपको मिल जाएगा, तो उसके बाद आपने ये मुद्रा नहीं करना मज़ीद जो है, और इसको स्टॉप कर देना है। सिर्फ बीमारी की हद तक करना है, बीमारी जब क्योर हो जाए तो इस मुद्रा को आपने स्टॉप कर देना है। इसके करने का तरीका यह है कि राइट हैंड और लेफ्ट हैंड को आपने इस तरीके से बंद करना है। ठीक है जी। और ये जो है राइट हैंड जो है इसका थंब जो है वो ऊपर आएगा और लेफ्ट हैंड का थंब नीचे जाएगा, इस तरीके से। ठीक है जी। ये देखें आप, राइट हैंड का ऊपर आएगा थंब, लेफ्ट हैंड का नीचे आएगा, और फिर इसको इस तरीके से लेफ्ट हैंड के थंब को आपने इस तरीके से ऊपर की तरफ स्ट्रेट जो है कर देना है, इस तरह। इसकी भी पोजीशन आपके ये जो है हार्ट के पास रहेगी। ठीक है। चेस्ट पे आपने सीधा इसको रखना है नॉर्मल, और इस तरीके से आपने बैठना है, नॉर्मल ब्रीदिंग करनी है, आपने सांस लेने हैं और 5 मिनट से 15 मिनट करना है, इससे ज़्यादा आपने नहीं करना। और जब आपको क्योर मिल जाए जिस भी आप बीमारी के लिए कर रहे हैं, जो मैंने बताई डिजीज़, उनके लिए आप इसको कर सकते हैं। और करने के बाद जब आपको क्योर मिल जाए तो उसके बाद आपने इसको स्टॉप कर देना है, इसको मज़ीद नहीं करना, वरना आप जो है बहुत ज़्यादा सुस्ती और काहिली का शिकार हो जाएंगे और आपकी बॉडी जो है वो बहुत सुस्त हो जाएगी। लिंगा मुद्रा के बारे में हमने आपको बताया, आज की वीडियो इतनी ही थी, और नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट टिप के साथ हाजिर हूँगा। जब तक के लिए अपने हेल्थ कंसल्टेंट महराज खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।